हे गाइस, मैं चंदन और आप देख रहे हैं सपोर्ट ऑनली। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे देंगे। तो जी हाँ दोस्तों, मैं चंदन और आपको एकदम फटाफट इस वीडियो में बताऊंगा टाइपिंग टेस्ट। और मैं ऑनलाइन आप टाइपिंग टेस्ट करेंगे और आप चेक भी कर सकते हैं आपका टाइपिंग कैसा पर मिनट है। तो मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं सजेशन देना चाहता हूं और मैं इसी के साथ आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप मेरे वीडियो को देखना चाहते हैं और मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं आप वो भी पाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम अपने वीडियो के अंदर देखते हैं। तो लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि मैं इस बेस पे वीडियो लेकर आया हूँ जो मैं आपका टाइपिंग थोड़ा सा क्या बहुत सारा ज़्यादा बढ़ा कर सकता हूँ। तो आप मेरे वीडियो को लगातार देखते रहिएगा और वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, नहीं तो आपको हो सकता हो आपको समझ में नहीं आए। तो मैं थोड़ा बस 5 मिनट का वीडियो आपको बता रहा हूँ, आप इसमें समय दे दीजिएगा। तो जी हाँ, मैं चलिए फटाफट अपने वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। और आप अगर ऑनलाइन टाइपिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें अपने गूगल पर जाना होगा। तो जी हाँ दोस्तों, मैं अपना गूगल ओपन कर लिया हूँ। तो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा ऑनलाइन टेस्ट, जो मैं पहले से ही सर्च करके रखा हूँ। तो ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पे आपको टाइप कर देना है और इसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन किसी के भी नहीं, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ छोटा सा एक प्रोसेस देखेंगे और आपके पास यहाँ पे देखेंगे कि खुल गया है मेरा टाइपिंग टेस्ट करने के लिए। मैं आपको यहाँ थोड़ा और एक्स्ट्रा बता दे रहा हूँ। देखिए, आपको यहाँ पे सबसे पहले 1 मिनट का टाइम दिया जाता है, जो कि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ कि आपके पास सिर्फ 1 मिनट का टाइम है और यहाँ पे 100% एक्यूरेसी दिया गया है और यहाँ पे स्पीड 0 दिया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि एक्यूरेसी और टाइम दिया गया है बट इसमें स्पीड पर वर्ड पर मिनट क्यों नहीं दिया गया है। तो जी हाँ, मैं आपको बता दूं, मैं अभी टाइपिंग नहीं किया हूँ तब इसलिए मेरा दिया नहीं है। और जब हम अपना टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तब मेरा आएगा पर मिनट। मैं और आप इसको इसमें छोटा सा और एक प्रोसेस बता दे रहा हूँ। अगर आप 1 मिनट से ज़्यादा, यहाँ आप देखेंगे कि आपको 1 मिनट सिर्फ दिया जाता है टाइपिंग करने के लिए। अगर आप उससे ज़्यादा करना चाहते हैं टाइपिंग तो आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन खुल जाएगा और यहाँ पे खुल जाएगा कि मिनट। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ 2 मिनट में या 30 सेकेंड में या 3 मिनट में, 5 मिनट में, 10 मिनट में, 15 मिनट में, 20 मिनट में, आप चाहे जैसे यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप चाहे जैसे, हम तो 1 ही मिनट पे करेंगे। और यहाँ पे रेंडम दिया गया है, रेंडम कि आप कैसा करना चाहते हैं। और यहाँ पे और आपको एक छोटा सा ऑप्शन दिखा दे रहा हूँ, एक नॉर्मल यहाँ पे दिया गया है कि आप नॉर्मल करना चाहते हैं, हाई विजिबिलिटी करना चाहते हैं, नो कलर, ऐसा मतलब आपको 3 ऑप्शन मिलेगा। तो हम अपने इस ऑप्शन में अभी नॉर्मल रखें क्योंकि हम लोग बिगिनर हैं। तो हम चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं टाइपिंग कैसे करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्लिक करेंगे, अपना कीबोर्ड लाएंगे मोबाइल का। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल का कीबोर्ड आ गया है। तो अब हम यहाँ पे अपना टाइपिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हम देख लेते हैं मेरा ऑप्शन कहाँ कहाँ है। आपकी कीबोर्ड में एकदम फ्रंट रहता है और आप ये टाइपिंग आप अपने कंप्यूटर में कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आपको तो मोबाइल पे बता दे रहा हूँ, आप कंप्यूटर पे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर दिक्कत हो तो मुझे एक बार कमेंट ज़रूर करिए, मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए हम अपना टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है
तो मैं इसे ईट ईट लिख दिए। तो और हम अपना यहाँ कॉमा लगाएंगे और फिर इसे हम यहाँ यस और फिर स्पेस ALL आल द सेम सेम। फिर देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा कम इसमें कम कर पा रहा हूँ, नहीं तो मैं टाइपिंग मेरा ठीक ही है। ओनली फिर ओनली द नेम NAMES नेम फिर विल चेंज CHANGE तो चेंज। फिर यहाँ दिया है एवरी डे तो मैं यहाँ से अब ऐसे कर दे रहा हूँ। तो हमें यहाँ पे अब देखिए आप यहाँ पे कुछ इट लिखा है तो यहाँ पर हम वाई लिख देते हैं तो मेरा रॉन्ग होता है। तो यहाँ से मैं इसे फिर से बैक जाता हूँ। देखिए अब मैं पर मिनट स्पीड कितना है मेरा 7। मैं वैसे बता दूँ मेरा पर मिनट लगभग ठीक ही है, बट इसमें 7 मोबाइल में है पर मिनट वर्ड। तो यहाँ पे मैं एक हाथ से अपना माइक पकड़ा हूँ और एक हाथ से आपको टाइपिंग करके दिखा रहा हूँ, नहीं तो लगभग 14 तो चला ही जाता। तो जी हाँ, मैं अपने इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों को साथ शेयर करें। और आप अगर इस लिंक को खोलना चाहते हैं मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब के लिए गुड बाय।